Hello friends, welcome to the lecture series of ancient history, and in this series we are into the fourth lecture, that is of the Vedic age. These lectures are conducted by Brainy IAS, and the book that I am referring to is the handouts which have been given to you through the academy. In the last lecture I talked about the Vedic age. In the Vedic age is the age in which the Aryans came to India. The crux of my last lecture was, it was the Aryanization of India. In case of Aryanization of India, Aryans came to India somewhere in 1500 BC. In 1500 BC, Aryans came to India, and the entire scenario was divided into two parts, that is the Rigvedic age, and another one was the later Vedic age. In this context, we can say this is the formation of Hindu society, this is the consolidation of Hindu society. We discussed the main features of Rigvedic age, in which we discussed the various social structure of the society. We discussed about the other implications, including the production surplus, trade, status of women, and various kind of organization in the society. Whereas we also read in the Rigvedic age that there are total four books which have been written in Rigvedic age, and those books were known as the Rigved, Samved, Atharved, and Yajurved. These four books have been written, and in these four books we have seen about the mandalas in the Rigvedic age. For the further details, you can refer to my previous lecture, that is on the Rigvedic age. In the later Vedic age, we will talk about the total transition of the society from the materialistic approach towards the God towards a somewhere spiritualistic approach. The main transition of this Rigvedic age to the later Vedic age comes from the fact that there was one class of the society which rose to the powers, and that class of the society which rose to the powers was the Brahminical class. Now they were able to read the texts that has been written, and they were able to pronounce those mantras, and due to which the status of these people rose to a new standards. And as the status rose to the new standards, what the thing that they imbibed in the society was something related to that if I am reading Vedas, then my son or my offsprings will also read Vedas. This was somewhere related to, friends, you can say, a system in which the future of the child is decided previously, and which is, you can say, according to some historians, is the beginning of the casteism in India. So it is a birth based, but mind it, the casteism is an inherent part of the society which has to be there. It hasn't to be koi aisi society nahi hoti jahan pe different classes na ho. So the classes were divided, and those classes, in the later part we saw that in 10th mandala of Rigveda there has been a mention of four classes in the society. So wahan pe varna ashram ki inhone baat ki, and after this we shifted towards the later Vedic age. In the later Vedic age, the first thing that we'll be discussing will be the agricultural part. Now in agriculture, as we know, that Rig Vedic age is associated with Ayas. Ayas means copper. So Rig Vedic age is associated with Ayas, whereas later Vedic age is associated with Sham Ayas. Sham Ayas means a metal which is sham, that is black in color. So the black metal has been discovered or was discovered in the later Vedic age. Hence this later Vedic age is associated with megalithic culture. So later Vedic age is associated with megalithic culture, and in it the sham ayasa is there, that is the iron. Agricultural concept, if I talk about agriculture, the one thing that they have done was a settled life, sedentary life. Inki jo life thi, wo settled life thi. Wo ek jagah settle ho pa rahe the. Kyun? Because they had access to waters, and they can even do agriculture at a large scale. Why they can do agriculture at a large scale? Because a new metal has been discovered, and the name of the metal is iron. Due to iron, the new and deep plowing could be possible, and forest could be cleared easily. Hence they had a settled life in as compared to Rigvedic age. In this settled life, what happens is they also do one thing, that is they diversify their crop production. Now if they diversify their crop production, we have a mention of Vrihi.
Vrihi. Vrihi is rice. So rice cultivation, we have got some indication that they even grew rice during that time in the agricultural part. The next part is craft. As I talk to you, that craft is mainly related to the metals which were discovered during that phase. So during that phase, the main metal that was discovered was iron. So we can associate craft part with iron, that these people knew the value of iron. Trade, what happens to the trade? Trade is only possible if you have production surplus. For example, if at home you produce something and if that entire part is consumed by the family, then that produce won't be sold in the market. But somehow, if the produce is very much surplus, then the amount that will be consumed with the family will be kept aside and the rest of the part will be sold in the market. This was the concept in the later Vedic age. So later Vedic age mein sabse important cheez kya hui ki wahan pe iron aaya. Iron aane ki wajah se production surplus hui. तो जब प्रोडक्शन सरप्लस होने की वजह से एक चीज हुई ट्रेड, और ट्रेड की वजह से एक नई क्लास बन के आई बाहर, और जो इस ट्रेड को करती थी ड्यू टू प्रोडक्शन सरप्लस जो एक नई क्लास बन के आई, उस नई क्लास का नाम था वैश्यास। तो ये जो नई क्लास बन के आई वैश्यास, इसको प्रोडक्शन सरप्लस के साथ एसोसिएट करते हैं, और इसके साथ हमारी फोर्थ क्लास हमारी सोसाइटी में बन के आ गई वैश्यास। अपार्ट फ्रॉम इट, इन द सोशल फ्रंट, ऑन द सोशल फ्रंट पे क्या हुआ, जितनी भी हमारी पॉजिटिव पार्ट्स थे इस पार्ट में, दे वर समवट नेगेटेड। फॉर एग्जाम्पल, उपनयना संस्कार उपनयना संस्कार वॉज, इट वॉज जनेऊ सिस्टम इन द गर्ल्स। वेन्स एवर एन इंडिविजुअल अटेन्स एजुकेशन, ही वियर्स अ थ्रेड अराउंड हिज बॉडी, एंड दैट थ्रेड इज एसोसिएटेड विद, इन द लेटर वैदिक एज इज एसोसिएटेड विद ओनली ब्राह्मणास। हेंस गर्ल्स वर ऑल्सो डिप्राइव्ड फ्रॉम द उपनयना संस्कार। अपार्ट फ्रॉम द उपनयना संस्कार, देयर इज वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट, दैट इज अनटचेबिलिटी was still missing. I put it over here, missing. So untouchability was still missing in the society, though the classes have been created. Apart from it, there is a concept of anuloma and pratiloma. Anuloma and pratiloma. Now what is this anuloma and pratiloma? Anuloma is girl from the lower caste, and pratiloma is boy from the lower caste. So if in case of this anuloma jab ladki agar choti caste se hai, it was totally avoided during the later Vedic age, and this was to some extent was accepted. So kahin na kahin hamara totally is anuloma and pratiloma ke prati bhi humne negate karna shuru kar diya society ko. Humne inter caste marriages ko avoid karna shuru kar diya. पर्दा सिस्टम, वी डोंट हैव एनी एज सच प्रूफ ऑफ पर्दा सिस्टम और सती सिस्टम ड्यूरिंग द लेटर वैदिक एज, बट द स्टेटस ऑफ वुमेन वॉज डिटेराइटिंग। वाई इट वॉज डिटेराइटिंग? फर्स्ट थिंग दैट वॉज इंपॉर्टेंट वॉज दे वर डिप्राइव्ड ऑफ उपनयना संस्कार। सेकेंड थिंग वॉज गर्ल्स वर नॉट ट्रीटेड एज अ दुहित्रीज। नाउ एजुकेशन फॉर द गर्ल्स वॉज मिसिंग। द सोसाइटी वॉज टोटली अगेंस्ट विडो रीमैरिज, or they were also against niyoga. Now niyoga is something which we had discussed in the earlier classes. So society was totally now distributed on the basis of view towards the girls. So social status of the girls was negative, was going down during this phase. That is why we can say that in the later Vedic age, jo hamari ladkiyon ka status tha wo kam hota gaya, aur jo Rig Vedic age thi usme hamari ladkiyon ka status aur overall status hamara acha tha. That's why in the later stages they all, in the modern India mein bhi humne dekha ki modern India mein bhi unhone kaha ki we must return to Vedas. Aur Vedas mein kyun return karna hai, uska reason kya hai? Uska reason sabse bada yahi hai ki hame wo status pe leke aani hai society jis status pe humne shuru kiya tha. So that was the main idea behind it. In the later Vedic age, totally negative हो रहा है। उसके बाद अगला अगर मैं बात करता हूँ
इसमें पॉलिटिकल सिस्टम की सोशल लाइफ के बाद अगर मैं पॉलिटिकल सिस्टम की बात करता हूं, किंग वाज एज यूजुअल हेड ऑफ द सोसाइटी. अब यहां पे क्या था, ब्राह्मणिकल लाइफ आ चुकी थी, देयर वाज अ ब्राह्मणिकल लाइफ ओवर देयर. अगर यहां पे ब्राह्मणिकल लाइफ थी तो ब्राह्मणिकल लाइफ होने की वजह से क्या होता है कि एक इंडिविजुअल अगर कोई ब्राह्मण है सो हिज इसकी जो आगे चीजें हैं वो कौन करेगा, उसका जो बेटा है वही उस चीज को पढ़ेगा. ब्राह्मणिकल सोसाइटी अलग होगी. नाउ दिस कंसेप्ट वॉज ऑल्सो इंट्रोड्यूस्ड इन टू द क्षत्रिय सिस्टम. अब क्षत्रिय सिस्टम को अगर हम देखते हैं तो क्षत्रिय सिस्टम में क्या था कि इट वॉज अ ट्राइबल सोसाइटी. ऋग्वेदिक एज वॉज अ ट्राइबल सोसाइटी. जो कोई भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे स्ट्रांग इंडिविजुअल होगा वही इंडिविजुअल यहां पे रूल करेगा. बट हेयर डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप. डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप मतलब राजा के अंदर भगवान की पावर्स वेस्टेड है और जो कुछ राजा कहेगा वो दैट विल बी द करेक्ट पार्ट. सो डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप जब यहां पे आ गई तो उसके बाद इन्होंने आगे इसको कैसे मोल्ड किया कि जो राजा का बेटा होगा वही राजा बनेगा. उसके लिए दे डिड द थ्री पार्ट्स, दैट इज राजसू यज्ञ, वाजपेय यज्ञ एंड अश्वमेघ यज्ञ. ये तीन यज्ञ किए गए. मतलब हमारी सोसाइटी में पहले जहां पे हम वी आर टॉकिंग अबाउट द स्ट्रॉन्गेस्ट मैन फर्स्ट, यहां पे स्ट्रॉन्गेस्ट मैन होता था, यहां पे उसको प्रूव किया गया. कैसे प्रूव किया गया, राजसू यज्ञ किया गया. राजसू यज्ञ में ये कहा गया कि जो कोई इंडिविजुअल, एनी इंडिविजुअल हु इज द सन ऑफ द किंग, उसमें एक यज्ञ किया गया और उसको सारी पावर्स भगवान की उस यज्ञ में दे दी गई कि नाउ द गॉड इज वेस्टेड, गॉड हैज वेस्टेड हिज पावर्स इन टू यू ऑन टू यू एंड नाउ यू आर द नेक्स्ट किंग. और उस यज्ञ की वजह से उस राजा को पावरफुल बना दिया गया. ये तो हो गया राजसू यज्ञ. वट अबाउट अश्वमेघ यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ. अश्वमेघ यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ में क्या हुआ कि अश्वमेघ, वाजपेयी यज्ञ एक चैरियट रेस हुआ करती थी. चैरियट रेस मतलब किंग और उसके साथ के जितने भी लोग होंगे, जो पीयर्स होंगे उसके, वो सारे एक चैरियट रेस में चलेंगे. और जब एक चैरियट रेस होगी उसमें फोर्सिवली जो किंग्स के, किंग के जो पीयर्स थे दे वर फोर्सिवली आस्क्ड टू लूज द गेम. और इसे मैसेज किया गया सोसाइटी को कि जो राजा है वो अपने पीयर्स में अगर जीत रहा है देन ही इज द स्ट्रॉन्गेस्ट इंडिविजुअल इन द सोसाइटी एंड ही हैज टू बी द किंग. सो वाजपेयी यज्ञ फॉर रेस, राजसू यज्ञ गॉड पावर एज इन्वेस्टेड, अश्वमेघ यज्ञ एक घोड़े को दौड़ा दिया जाता था और जहां से जहां जहां से घोड़ा जाएगा उसके पीछे आर्मी जाएगी पूरी. और अगर किसी इंडिविजुअल ने कहा कि नहीं, आई डोंट एक्सेप्ट द रूल ऑफ दैट पर्टिकुलर किंग, तो उसके अगेंस्ट फिर लड़ाई होती थी. तो वो जो लड़ाई होती थी उस लड़ाई से बचने के लिए लोग अपनी उस राजा को मान लिया करते. तो तीन यज्ञ हुए हमारी सोसाइटी में. तो उन तीन यज्ञों की वजह से किंग, जो क्षत्रिय क्लास है हमारी, क्षत्रिय क्लास में भी बर्थ बेस्ड आ गया कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा. और जो बाकी है देखो, ब्राह्मणिकल कल्चर में हमारे पास आ गया कि जो ब्राह्मण के घर पैदा होगा वही वेद पढ़ेगा और जो क्षत्रिय के घर पे पैदा होगा ही विल बी द वॉरियर और ही विल बी द किंग. तो दो कास्ट हमारी, जो दो हमारे बहुत बड़ी हमारी मेजर पार्ट्स है सोसाइटी के, वो दोनों के दोनों पार्ट्स अब बर्थ बेस्ड में आ चुके हैं. थर्ड पार्ट जब हमारा यहाँ पे निकलता है दैट वॉज द ट्रेड. ट्रेड में जब हमारे पास प्रोडक्शन सरप्लस हुई तो प्रोडक्शन सरप्लस होने की वजह से क्या हुआ, प्रोडक्शन सरप्लस होने की वजह से एक नई क्लास बन के आई एंड द नेम ऑफ द क्लास वॉज वैश्यास. सो वी हैड वैश्यास, क्षत्रियास एंड ब्राह्मणास. और इसके बाद जब इस एज में आते आते, वैदिक एज में आते आते, ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी बहुत ज्यादा हो जाती है सोसाइटी में. अगर ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी इतनी ज्यादा हो गई सोसाइटी में, उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से लोग जो थे वो परेशान होना शुरू हुए. अब लोग जब इस ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी से परेशान हुए तो उन्होंने परेशान होकर दे सर्च्ड फॉर सम अदर थिंग्स. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट दे डिड, दे सेड दैट कि यहां पे जितना भी ये ब्राह्मणिकल कल्चर है ये ठीक नहीं है. सो दे रोट बुक्स. लेटर वैदिक एज में, एज आई हैव डिस्कस्ड अर्लियर ऑल्सो, लेटर वैदिक एज में हमारे पास तीन किताबें लिखी गई हैं. तीन किताबें कौन सी लिखी गई हैं, फर्स्ट इज ब्राह्मणास, सेकंड इज आर्यंकास, आर्यंक, एंड थर्ड इज उपनिषद्स. सो हमारे पास तीन किताबें लिखी गई, ब्राह्मणास, आर्यंकास एंड उपनिषद्स. अब ब्राह्मणास, आर्यंकास एंड उपनिषद्स क्या थे क्लास,
ब्राह्मणास तो वो चीजें थी जो चीजें हमारी प्रीस्टली क्लास ने कहीं पे भी मेंशन नहीं थी इन ऋग्वेद. सो उन्होंने क्या किया, उन चीजों को डाला गया इन ब्राह्मणास एंड इट वॉज सेड दैट दिस ब्राह्मणास आर एक्सप्लेनेशन टू द वेदास. ये वेदों की एक्सप्लेनेशन है और इन ब्राह्मणास को अटैच कर दिया गया विद वैदिक कल्चर और वैदिक लिटरेचर. और इसमें क्या था, रिचुअल्स थे और उनके जो प्रोसीजर थे कि उसको कैसे फॉलो करना है इन ब्राह्मणास. सो इट इज लाइक समथिंग लाइक शतपथ ब्राह्मणा की बात कर लो या फिर किसी भी ब्राह्मणा की बात कर लो. सो दीज ब्राह्मणास आर अटैच और यू कैन से दीज आर द एक्सप्लेनेशन ऑफ द वेदास. इसकी वजह से क्या हुआ, लोग परेशान हुए. जब इसकी वजह से लोग परेशान हुए देन दे ट्राई टू मूव टूवर्ड्स अनदर पार्ट ऑफ द सोसाइटी. वो जंगल चले गए. जंगल जाके जिन लोगों ने, जिन मुनियों ने किताबें लिखी, उन किताबों को हम कहते हैं आर्यंकास. दीज आर्यंकास आर द लाउडर वॉइस अगेंस्ट द ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी ऑफ द सोसाइटी. ये आर्यंकास एक लाउडर वॉइस है अगेंस्ट द ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी ऑफ द सोसाइटी एंड दीज वर रिटन बाय द मुनीस इन द फॉरेस्ट. जंगल में इन मुनियों ने लिखी थी और उसकी वजह से हम इसको कहते हैं कि दीज आर ऑल्सो द फॉरेस्ट बुक्स. ठीक है, और फॉरेस्ट बुक्स मतलब अगेंस्ट ब्राह्मणिकल कल्चर. अब इसके और भी लाउडर एक वॉइस आई और जो इससे लाउडर वॉइस आई दैट वाज द उपनिषद्स. अब उपनिषद की फिलॉसफी क्या थी, उपनिषद की फिलॉसफी फ्रेंड्स ये थी कि अंडर उपनिषद्स व्हाट वाज देयर, दे वर टोटली अगेंस्ट दिस ब्राह्मणिकल कल्चर. They believed in one cosmological order जिसके पीछे पूरी दुनिया या पूरी धरती आपकी चल रही है. और वो जो cosmological order था, वो cosmological order था ब्रह्म. वहीं से ही ब्रह्मा आया है और वहीं से ही ब्रह्मांड बना है. So this Upanishads or you can say these were written at the last, so it can be also considered as Vedantas. वो text जो वेदों के अंत में लिखा गया है that is known as the Vedantas. Mind it एक चीज, इसमें वैदिक लिटरेचर खत्म नहीं हुआ है. वैदिक लिटरेचर यहां पे खत्म होता है जहां पे हम उपनिषद्स की बात करते हैं. यहां पे उपनिषद हमारे लिखे गए, उसके बाद वैदिक लिटरेचर खत्म हो गया. और उपनिषद्स के अंदर ब्रह्म की बात की गई है. ब्रह्म इज समथिंग कॉस्मोलॉजिकल ऑर्डर जिससे सारा कुछ चलता है. धरती को उपनिषद में कहा गया है एज माया, माया ब्रह्म एंड ब्रह्मांड. ठीक है, अब इन्होंने क्या कहा कि ये जो ब्रह्म है इसके साथ आपकी आत्मा का मिलन होना चाहिए. और आपकी आत्मा का मिलन अगर इसके साथ करना है देन यू रिक्वायर वन मोर थिंग दैट इज द एसोसिएशन ऑफ योर, और यू कैन से फ्री योर सोल फ्रॉम द साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ. और वो साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ को हम कहते हैं एज अ मोक्षा. और ये मोक्षा कैसे अटेन होगा, इन द लेटर वैदिक एज इट वाज डिस्कस्ड कि लेटर वैदिक एज में ये देयर इज अ कंसेप्ट ऑफ यू कैन से इग्नोरेंस. जब आपके दिमाग से इग्नोरेंस खत्म हो जाएगी तब आपकी आत्मा जो है वो रीसाइकल ऑफ बर्थ एंड डेथ से फ्री हो जाएगी. तो उसके लिए क्या करना सबसे इंपॉर्टेंट था, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट था ज्ञान मार्ग. दिस इज द मेन पॉइंट कि ज्ञान मार्ग एक चीज, ज्ञान मार्ग के ऊपर उपनिषद जो है वो फोकस करते हैं कि आपको ज्ञान मार्ग के ऊपर जाना है रादर देन गोइंग फॉर द भक्ति मार्ग. भक्ति मार्ग, ठीक है. तो मतलब देखो एक ट्रेंड सा समझने की कोशिश करना. सबसे पहले हमने क्या किया, वी स्टार्टेड ऑफ फ्रॉम द वेरी नोमैडिक लाइफ. जब हमने बात की कि सारा कुछ नोमैडिक था, सारी चीजें जो थी हम इधर उधर घूम रहे थे, हम हर कहीं सेटल हो रहे थे. हमारे पास भीमबेटका केव्स थी जहां पे हम नेचुरल केव्स एंड रॉक शेल्टर्स में रह रहे थे. हमारे पास एज सच कोई सेटल्ड नहीं थी चीजें. उसके बाद व्हाट हैपेंड कि हमने एक जगह पे आके रुकना शुरू किया. जब हमने एक जगह पे आके रुकना शुरू किया, क्यों शुरू किया हमने रुकना, क्योंकि नदियां आ गई. नदियों आने की वजह से क्या हुआ, सेटलमेंट आना शुरू हुई, पानी आना शुरू हुआ, सोर शुरू हुआ. और उसी की वजह से हमारी क्या चीज बनी, इंडस वैली सिविलाइजेशन. और इंडस वैली सिविलाइजेशन वॉज कंटेम्प्रेरी टू द अदर सिविलाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड लाइक इजिप्शियन सिविलाइजेशन, लाइक मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन एंड अगेन लाइक द हुआंगो सिविलाइजेशन. उसके बाद फर्दर हम आगे चलते हैं तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग खत्म हो गए. देन केम ऋग्वेदिक एंड द लेटर वैदिक एज. इन ऋग्वेदिक एज व्हाट वाज द मेन इशू, ऋग्वेदिक एज वाज द आइडल सोसाइटी. और यहां पे हर चीज आपकी एक
शुरुआत में थी, सो एवरीथिंग वॉज समथिंग यू कैन से न्यू टू द सोसाइटी, और सारे के सारे खुशी खुशी रह रहे थे. वेयर एज इन द लेटर पार्ट वही चीज़ें थोड़ी नेगेट होती गई, एज वो चीज़ें थोड़ी और बढ़ी, तो नेगेट होने का मतलब ये था कि स्टेटस ऑफ एवरीथिंग डिक्लाइन एंड सम ऑफ द क्लासेज रोज टू द पावर. And amongst those class was the priestly class rose to the power, aur unke paas power aayi, so they wrote brahmanas, they brought another class into the power, that was the kshatriyas. Kshatriyas ko power mein kaise laya gaya? Through social, you can say, yajnas, aur wo yajn kaun se the? वाजपेयी यज्ञ, रासु यज्ञ और अश्वमेध यज्ञ. उसके वजह से क्षत्रिय पावर में आ गए, और क्षत्रिय पावर में आने के बाद किंग होल सोल बन गया, और उसके बाद टेरिटोरियल आइडेंटिटी की हम बात करना शुरू कर गए. इसकी वजह से क्या होता है क्लास, इसकी वजह से सारे के सारे जितने भी ये लोग थे वो परेशान हुए. परेशान होने के बाद इन्होंने आगे जाके अपनी ईस्टवर्ड माइग्रेशन शुरू कर दी. ईस्टवर्ड माइग्रेशन मीन्स दे शिफ्टेड टूवर्ड्स द गैंगेटिक प्लेन. नाउ व्हेन दे शिफ्टेड टूवर्ड्स द गैंगेटिक प्लेन, तो वहां पे जो ये जनपद थी, ठीक है, इनिशियली इट वॉज चीफडम. फ्रॉम चीफडम इट वॉज शिफ्टेड टू किंगडम और जनपद. जनपद के अंदर मतलब शहर, एंड जना से जन, पहले जना, जना से जनपद, और जनपद से बाद थर्ड फेज में हमारे पास पहुंचता है महाजनपद. सो ईस्टवर्ड माइग्रेशन के बाद यहां पे हमारे पास महाजनपद बनना शुरू हुए. महाजनपद यहां पे, अब महाजनपद हमारे पास बन रहे, मतलब हमारे पास बड़े बड़े शहर बनना शुरू हो गए. सो एट उस टाइम पे, एट दैट टाइम देर वॉज 16 महाजनपद विच वर देयर. अब इन 16 महाजनपदास का हमें पता कहां से चलता है? इन 16 महाजनपदास का हमें दो किताबों से पता चलता है. फर्स्ट इज द भगवती सूत्रा, एंड अदर वन इज अंगुतारा. अब अंगुतारा और भगवती सूत्रा इज नॉट मेंशन समवेयर हियर इन द लेटर वेदिकेज एंड द वेदिकेज. सो ये दो चीजें क्या है? ये दो चीजें फ्रेंड्स हैं बुद्धिज्म एंड जैनिज्म की बुक्स. सो जब सोसाइटी यहां से शिफ्ट होने की कोशिश कर रही थी टूवर्ड्स द अनदर पार्ट, तो उस टाइम पे हमारे दो रिलीजन और बहुत ज्यादा फ्लोरिश कर गए, एंड वी कॉल इट एज राइज ऑफ हेट्रोडॉक्स सेक्ट्स. राइज ऑफ हेट्रोडॉक्स सेक्ट. अब ये जो राइज ऑफ हेट्रोडॉक्स सेक्ट है, इसके अंदर हम चार चीजें पढ़ते हैं. कौन सी चार चीजें पढ़ते हैं? फर्स्ट इज अजीविकास, सेकेंड इज बुद्धिज्म, थर्ड इज जैनिज्म, एंड लास्ट वन इज लोकायतास. अजीविकास वर, यू कैन से अजीविकास जो था, दोज वर द पीपल हु, दोज हु बिलीव्ड इन प्री डिटर्मिनेशन. लोकायतास वर द पीपल, दोज हु बिलीव्ड इन सेंसरी नर्व्स, कि जो कुछ आप फील करते हो, पांच चीजें जो फील करते हो उन्हीं के ऊपर है. वेयर एज बुद्धिज्म एंड जैनिज्म, इट वॉज अ न्यू, यू कैन से, वे टू द सोसाइटी. सो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट दिस राइज ऑफ हेट्रोडॉक्स सेक्ट इन माय नेक्स्ट लेक्चर रिलेटेड टू द बुद्धिज्म एंड जैनिज्म. थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो. विल कंटिन्यू.